इस्लामिक कल्चर रहमत कल्चर है। इस्लाम में रहमत का पहलू इतना ज्यादा नुमाया है कि वो लोगों की पूरी जिंदगी पर छा जाता है। इस्लाम की तालीम ये है कि एक आदमी दूसरे आदमी से मिले तो कहे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, तुम्हारे ऊपर अल्लाह की सलामती हो और अल्लाह की रहमत हो। एक शख्स को छींक आए तो वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह और सुनने वाला कहे यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुम्हारे ऊपर रहमत करे। नमाज के लिए मस्जिद में दाखिल हो तो कहे अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाब रहमा, ए अल्लाह मुझ पर रहमत के दरवाजे खोल दे। इसी तरह नमाजी लोग जब नमाज को खत्म करते हैं तो वो अपने दाएं और बाएं मुंह फेर कर कहते हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, तुम लोगों के ऊपर अल्लाह की सलामती और अल्लाह की रहमत हो। इस तरह हर मौके पर और हर मरहले में सलामती और रहमत के कलमात लोगों के मुंह से निकलते हैं। रहमत के अंदाज में सोचना और रहमत के अंदाज में बोलना, ये अहले ईमान की इम्तियाजी सिफत है।